नमस्कार, स्वागत है आप सबके अपने यूट्यूब चैनल कश्मीरी रसोई में। हमारी आज की रेसिपी है मसाला चिकन। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसाला चिकन, लेकिन आज की रेसिपी थोड़ी ख़ास होने वाली है क्योंकि आज मैं नहीं बना रही, आज बनाएंगे मेरे हस्बैंड। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगा हमारा ये मसाला चिकन। अगर आपको भी मेरे हस्बैंड की ये रेसिपी पसंद आए तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए जी जल्दी से बनाना करते हैं शुरू। देखिए यहाँ पे मसाला चिकन बनाने के लिए हमने यहाँ 1 kg ले लिया है चिकन। जो नॉर्मल चिकन रहता है हमने वो नॉर्मल चिकन लिया है। तो अभी हम इसे बनाना करेंगे शुरू। तो देखिए इसे हमने अच्छे से धो के साफ़ करके रख लिया है। पहले आप इसे अच्छे से धो के साफ़ कर लें, उसके बाद हम इसे बनाना शुरू करेंगे। तो आज बिना मैगनेट वगैरह किए हम बहुत सिंपल तरीके से आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करेंगे। तो इसे आपको रखने की ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत चिकन ला के तुरंत बना के इसे तैयार कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ले लिया है ऑयल, उसमें हमने ज़ीरा डाल के ज़ीरे को देखिए हल्का सा हमने चटका लिया है। साथ में हमने डाल दिए थोड़े से और खड़े मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने ज़ीरा पाउडर, तेज़पत्ता डाल दिया है। तो अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे चॉप किया हुआ प्याज। देखिए प्याज को मैंने अच्छे से चॉप करके डाला है, रफली चॉप नहीं किया है, अच्छे से बिल्कुल बारीक चॉप करके डाला है हमने, क्योंकि आज हम इसे भून के चिकन बनाएंगे, इसकी पेस्ट बना के नहीं बनाएंगे। तो इस तरीके से प्याज को हम अच्छे से 2 से 3 मिनट के लिए भून के कर लेंगे तैयार। फिर हम आगे का जो प्रोसेस है उसे करेंगे शुरू। तो चलिए जी आज मैं तो बना रही हूँ वीडियो, तो चिकन यहाँ पे बना रहे मेरे हस्बैंड। तो देखिए उन्होंने डाल दिया 1 चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट। वो थोड़ा अलग तरीके से बनाते हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। मुझे अपने बने हुए चिकन से ज़्यादा उनके हाथ का बना हुआ चिकन अच्छा लगता है। तो आज मेरी फरमाइश पे वो बना रहे हैं मसाला चिकन। तो देखिए यहाँ पे उनने प्याज को हल्का सा भून के यहाँ पे लहसुन अदरक की पेस्ट को भी प्याज के साथ डाल दिया था, और हमारी लहसुन अदरक की पेस्ट भी अच्छे से देखिए प्याज के साथ भून के हो रही है तैयार। 2 से 3 मिनट हुए हैं हमें भूनते हुए। अभी उन्हें ऐड कर दिया है साथ में नमक डालने से देखिए प्याज है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, तो इसलिए उन्हें नमक पहले ही इसमें ऐड कर लिया है। अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़े से मसाले। सबसे पहले हमने डाल दिया यहाँ पे 1 चम्मच हल्दी पाउडर। देखिए हल्दी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक मिर्ची हल्दी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मिर्ची नमक हमने जितना चिकन है चिकन के हिसाब से ही डाला है, वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप कम चिकन बना रहे हैं तो आप उस हिसाब से कम कर सकते हैं, ज़्यादा बना रहे तो ज़्यादा कर सकते हैं, वो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए जी देखिए मसालों को हमने डाल दिया है प्याज में, और इसे हम अच्छे से 1 से 2 मिनट के लिए भून लेंगे ताकि हल्दी नमक मिर्ची जो भी हमने डाला है उनका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो देखिए मसाले यहाँ पे भुन के हो गए तैयार। अभी उन्हें यहाँ पे ऐड कर लिए हैं चॉप किए हुए टमाटर। देखिए टमाटर को अच्छे से चॉप करके उन्होंने डाला है, इससे क्या होगा कि टमाटर बहुत जल्दी पक जाएंगे, इसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अगर हम कट करके डालेंगे तो उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो टमाटर हैं वो भी अच्छे से भुन के तैयार हो रहे हैं। इसे हम 2 से 3 मिनट के लिए इस तरीके से भून लेंगे। और देखिए हमारा चिकन के लिए मसाला कितने अच्छे से बन के तैयार हो गया है। ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसे बनाने में, 3 से 4 मिनट लगे हैं हमें मसाले को बनाने में। और देखिए हमारा बहुत ही अच्छे से मसाला बन के हो गया है तैयार। तो अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे चिकन को पहले से ही हमने धो के साफ़ करके रख लिया था। अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे, और देखिए इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है, मसाले को हमने अच्छे से भून लिया था। और अभी इसमें चिकन ऐड करके चिकन को हम अच्छे से मसाले में इस तरीके से देखिए मिक्स कर लेंगे। देखिए चिकन को हम पानी नहीं, बिना पानी के मसाले में 5 से 10 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अभी देखिए चिकन को हमने मसाले में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून के तैयार कर लेंगे। बीच में हम चेक भी करते रहेंगे कि चिकन कहीं नीचे साथ ना लग जाए। तो 10 मिनट बाद आपको दिखाएंगे कैसा बना है चिकन।
तो चलिए जी, यहाँ पे 10 से 12 मिनट हो गए हैं और देखिए हमारा चिकन कितने अच्छे से बनके तैयार हो रहा है। मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है। फ्लेम को हाई ना रखें, मीडियम फ्लेम पे रखें, क्योंकि हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया है। देखिए 10 मिनट हो गए हैं। 10 मिनट हमने इसे अच्छे से मसाले में चिकन को भून के तैयार कर लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे पानी हम इसमें ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे। पानी हमें उतना ही ऐड करना है जितने में हमारा जो चिकन है वो अच्छे से गल के तैयार हो जाए, क्योंकि आज हम मसाला चिकन बना रहे हैं तो ज़्यादा पानी वाला नहीं डालना, नहीं तो पानी ज़्यादा हो जाएगा। तो आज ग्रेवी वाला नहीं चाहिए हमें मसाला चिकन चाहिए। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पानी डाल के इसे ढक कर 15 मिनट के लिए हम अच्छे से पका लेंगे। तो चलिए जी, देखिए बीच बीच में हम इसे चेक भी कर रहे हैं कि कहीं चिकन साथ ना लग जाए। इस तरीके से आप बीच बीच में इसे चेक भी करते रहें। अभी देखिए इसमें पानी है तो इसे हम फिर से ढककर पका लेंगे, ताकि इसमें जितना भी पानी है वो ड्राई हो जाए। तो अभी हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़े से मसाले। तो देखिए यहाँ पे हमने ऐड कर लिया है गरम मसाला। तो देखिए इसमें ज़्यादा मसाले हम ऐड नहीं करेंगे, तो थोड़े जो मसाले हैं वहीं जो नॉर्मल जो मसाले इसमें जाते हैं, गरम मसाला, चिकन मसाला, वहीं ऐड करेंगे। और देखिए यहाँ पे हमने इसमें मसाला ऐड कर लिया और इसे हम ढक कर फिर से 5 मिनट के लिए पका लेंगे। बीच बीच में आप इसे चेक भी करते रहें। चलिए जी, देखिए यहाँ पे फिर से हम बीच में से चेक कर रहे हैं कि नीचे चिकन लग ना जाए। तो बीच में देखिए इस तरीके से हम चलाते हुए इसे अच्छे से पका रहे हैं, ताकि चिकन नीचे साथ तलवे के साथ चिपके ना। और ऊपर से हमने इसमें डाल दिया है कटा हुआ हरा धनिया। तो देखिए इसमें अभी हल्का सा पानी है, पानी को हम ड्राई कर लेंगे। धनिया हमने इसमें डाल लिया है ताकि धनिया का जितना भी फ्लेवर है वो चिकन में आ जाए। ऑलमोस्ट हमारा जो चिकन है वो बन के हो गया है तैयार। अभी हम इसे गर्मा गर्म करेंगे सर्व। आप चाहें रोटी राइस किसी के साथ भी सर्व करें। तो चलिए जी, देखिए यहाँ पे हमारा मसाला चिकन कितने अच्छे से बनके हो गया है तैयार। इसे थोड़ा सा ऊपर से हम डेकोरेट कर रहे हैं हरी धनिया की पत्ती से। आप अपने हिसाब से भी डेकोरेट कर सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। तो देखिए मैं इस पर धनिया पत्ती से हल्का सा डेकोरेट कर रही हूँ। ऊपर से हम डाल देंगे अदरक के लच्छे। तो देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में कितना टेस्टी होगा वो तो आपको पता ही चल गया होगा। बहुत सिंपल तरीके से बना है, बहुत कम मसालों में बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। अगर आप एक बार इस तरीके से इस रेसिपी को बना लोगे तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए जी, हमारा तो चिकन बन के हो गया है तैयार। सिर्फ 15 से 20 मिनट लगे हैं चिकन को बनाने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। तो देखिए इसे कितने अच्छे से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती और अदरक के लच्छों से कर लिया है डेकोरेट। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा मसाला चिकन बनके हो जाता है तैयार सिर्फ 20 मिनट में। और देखिए मैं यहाँ पे आपको पूरा पास से दिखा भी रही हूँ कि कितने अच्छे से हमारा चिकन पक के तैयार हुआ है। ऐसा नहीं है कि चिकन कच्चा है। 20 मिनट लगे हैं हमें इसे बनाने में। नॉर्मल चिकन है, नॉर्मल चिकन को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आप देहाती चिकन, देसी चिकन बनाते हैं उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। नॉर्मल चिकन को मैं इतना टाइम नहीं लगता। तो चलिए जी, यहाँ पे मैंने ले लिया एक बाउल। अभी हम उसमें थोड़ा सा चिकन डाल के मैं आपको टेस्ट करके भी बताऊँगी कि कैसा बनाया है आज मेरे हस्बैंड ने चिकन। तो देखिए मुझे तो उनके हाथ का चिकन बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो मुझे उम्मीद है कि आप भी अगर इस तरीके से इस रेसिपी को बनाएंगे तो आपको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। कम मसालों में बहुत ही टेस्टी चिकन इस तरीके से बना के तैयार होता है। तो चलिए जी, यहाँ पे मैं कर रही हूँ थोड़ा सा टेस्ट। वाह, देखिए मैंने बाइट ली है, आपको मेरी बाइट से ही पता चल गया होगा कि कितना ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है, बहुत कम मसालों में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा हमारा ये चिकन बन के तैयार हुआ है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा वो टेस्ट करके आपको बताऊँगी। वाह, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। मेरे हिसाब से तो मैं इसे रोटी के साथ कम इस स्नैक्स की तरह ज़्यादा खाऊंगी। बहुत ही चटपटा सा टेस्टी। तो इस तरीके से अगर आपको भी रेसिपी पसंद आए, आप भी इसे एक बार इस तरीके से बनाएं, खाएं, फैमिली के साथ इंजॉय करें। फिर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कैसी लगी आपको मेरे हस्बैंड के बने हुए चिकन की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए जी, हम तो करने लगे हैं इसे गर्मा गर्म इंजॉय।
आप भी ऐसे ही बनाएं, खाएं, फैमिली के साथ इंजॉय करें। उसके बाद मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कैसी लगी आपको और आपके घर वालों को मेरी ये रेसिपी। चलिए जी, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू।